हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एस्कोरिल डी प्लस सिरप के बारे में, जो कि इस सिरप का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा सूखी खांसी की समस्या को दूर करने के लिए इसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं एस्कोरिल डी प्लस सिरप। शुगर फ्री है, जो कि डायबिटीज़ के पेशेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 113 रुपये से 110 रुपये की प्राइस में अवेलेबल हो जाती है। 100 ml की पैकिंग होती है। ग्लेनमार्क कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। एस्कोरिल डी प्लस सिरप में आपको डेक्स्ट्रोमेथोर्फान, फेनलफेराइन और क्लोराफेनारामाइन कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाता है। इसमें इन सभी कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, तो जैसे कि क्लोराफेनारामाइन, जो कि एक तरीके का एंटी हिस्टामिन क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। इसका इस्तेमाल एलर्जिक रिनेटिस के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है। आर्टिकारिया, एलर्जी की समस्या होती है, कॉमन कोल्ड होता है, अस्थमा की समस्या होती है, आँख से पानी आना, नाक से पानी आना, जुकाम होना, बहुत ज़्यादा छींकें आना, तो उन सभी कंडीशनों में क्लोराफेनारामाइन काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके अलावा जो अगला कॉम्बिनेशन है डेक्स्ट्रोमेथोर्फान, जो कि एक तरीके का कफ सप्रेसेंट और एंटी टर्सिव क्लास से मेडिसिन है, जो कि इस क्लास से बिलोंग करता है। इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा सूखी खांसी को दूर करने के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। कॉमन कोल्ड होता है या किसी प्रकार का इन्फेक्शन होता है, तो उन सभी को क्योर करने में काफ़ी फायदेमंद होता है। तीसरा कॉम्बिनेशन फेनलफेराइन, जो कि एक तरीके का डीकंजेस्टेंट के तौर पे यह काम करता है। एंटी कंजक्टिवाइटिस और कफ सेडेटिव क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। इसका इस्तेमाल हाइपोटेंसिव स्टेट, एरिथमियाज, नेजल में कंजेशन होना, हाइपोटेंसिव स्टेट्स, कंजक्टिवल कंजेशन जैसी समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में फेनलफेराइन काफ़ी फायदेमंद होता है। ओवरऑल इन तीनों ही कॉम्बिनेशन को मिला करके खांसी से जुड़ी समस्या, सूखी खांसी को दूर करने के लिए, कॉमन कोल्ड, फ्लू, जुकाम, अस्थमा की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फायदेमंद होता है। पॉल्यूशन वाली खांसी होती है, धूल मिट्टी के कारण धसके वाली खांसी होती है, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं, इनके यह फायदे होते हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज है, 12 साल से ऊपर की एज में इसे दिन में 2 बार 5 ml की डोज में इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा यह दवा एक तरीके का शेड्यूल एच ड्रग्स है, जो कि डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर के सलाह के बाद इस्तेमाल करते हैं तो काफ़ी अच्छा होगा। इसके साथ ही साथ इसका डोज का कंफर्मेशन डॉक्टर की रेख देख में करते हैं, तो इसका डोज का डिपेंडेंसी आपकी एज क्या है, हेल्थ की कंडीशन क्या है, आपका वेट क्या है, किस प्रॉब्लम में ले रहे हैं, प्रॉब्लम का क्या स्टेज है, उस हिसाब से भी इसका डोज कंफर्म होता है। इसीलिए आप इस दवा के लेने से पहले और इसका डोज का कंफर्मेशन डॉक्टर की रेख देख में करते हैं तो काफ़ी अच्छा होगा। साइड इफेक्ट की बात करें तो सूट ना करने पे त्वचा में लालीपन, भूख ना लगना, पेट में दर्द, सर में दर्द, बहुत ज़्यादा नींद आना, चक्कर आना, मुंह का सूखना, इस तरीके की समस्या होती है तो आपको सूट नहीं कर रहा और आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसे नहीं लेना है। प्रेग्नेंट लेडी, ब्रेस्ट फीडिंग मदर, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है या आप किसी प्रकार के पेशेंट हैं, तो डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर की सलाह के बाद ही इस्तेमाल करें। तो यही था एस्कोरिल डी प्लस सिरप के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई है वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग।